नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पंकज कुमार में। दोस्तों, आज हम रिव्यू करेंगे ये आईएफबी का माइक्रोवेव ओवन प्लस कन्वेक्शन 23SC3। दोस्तों, आप लोगों को पता होगा कि माइक्रोवेव ओवंस, एक्चुअली ओवंस तीन टाइप के होते हैं। एक सोलो होता है, एक सोलो प्लस ग्रिल होता है जिसको हम माइक्रोवेव प्लस ग्रिल भी बोलते हैं, और तीसरा होता है टॉप एंड जिसको हम बोलते हैं कन्वेक्शन, जिसमें आपका माइक्रोवेव ग्रिल प्लस एक फैन रहता है मेटल का जो हीट को डिस्ट्रीब्यूट करता है इस पूरे चैम्बर में। तो एक अच्छा प्रोडक्ट है आईएफबी का। चलिए हम आज इसके फीचर्स पे नजर डालते हैं। तो दोस्तों, आप ये देखोगे, ये जो 23 लीटर है इसमें हमारे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 टोटल 9 इसमें ऑटोमेटिक कुक मेनूज हैं, जिनमें हम केक, रीहीट, टी, कॉफी, मैगी वगैरह बना सकते हैं, पोटैटो, पॉपकॉर्न, वेज पिज्जा, बेबी मिल्क गर्म कर सकते हैं, चिकन वगैरह भी हम बना सकते हैं। इसके अलावा इसमें 10 पावर लेवल हैं, डिफरेंट डिशेस पावर लेवल्स हैं, 10 पावर लेवल्स हैं। डिफरेंट डिशेस के लिए अगर आप किसी कुक बुक या कुक मेनू को रिफर करेंगे तो पावर लेवल्स होते हैं। तो इसमें इस 23SC3 में टोटल 10 पावर लेवल हैं, और इसके अलावा कुछ डिशेस जो इस मेनूज में नहीं है, ऑटोमेटिक कुक मेनू जिसको हम बोलते हैं, उसको हम अपने हिसाब से या जो उस रेसिपी की रिक्वायरमेंट है, जितना हीट और जितना टाइम, उसको हम सेट कर सकते हैं। सेट करने के लिए आप यहां देखेंगे कि अगर हमें मिनट्स में टाइम सेट करना है तो 1 मिनट से 10 मिनट तक हम 1 करके बढ़ा सकते हैं। और जस्ट सपोज अगर हमको 1 मिनट 30 सेकेंड टाइम सेट करना है तो एक बार 1 मिनट वाले टाइमर को दबाएंगे और 3 बार ये 10 सेकेंड्स वाले टाइमर्स को दिखाएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं। परचेज करेंगे ये मॉडल तो इसमें आपको 2 ग्रिल ट्रे मिलेंगी, एक आपको पिज्जा ट्रे मिलेगी, इसके अलावा एक बेस ग्लास ट्रे रहती है जिसके ऊपर ये रोटेट करता है सारा कुछ, तो आपको ये मिलेगा। तो अभी हम बात करते हैं इस प्रोडक्ट की। तो इस प्रोडक्ट में आप देखोगे कि अंदर की साइड में टोटल स्टेनलेस स्टील कैविटी है जो कि इसकी लाइफ को इंक्रीज करती है। यहां पर इसमें एक फैन रहता है जिसकी वजह से इसका नाम कन्वेक्शन, या इस प्रकार के जो भी ओवन है जिसमें एक मेटल फैन रहता है जो हीट को इसमें सर्कुलेट करता है, दैट इज कॉल्ड कन्वेक्शन टाइप ऑफ माइक्रोवेव। ग्रिल के लिए इसमें ऊपर एक रॉड होती है जो ग्रिलिंग का काम करती है, और माइक्रोवेव रेस्ट को फेंकने के लिए इसमें बोथ साइड में है। तो हम बात करते हैं अब इस ओवन के साथ जब आप इसको परचेस करेंगे तो आपको कुछ फ्री बीज भी मिलेंगे। सबसे पहले तो इसमें आपको 2 ट्रेस मिलेंगी। ये देखिए, मैं आपको इसको रख के दिखाता हूं। ये मल्टी लेवल कुकिंग के लिए ये ट्रेस यूज होती हैं इस तरीके से कि इस चैम्बर में आप कुछ रख सकते हैं और इस चैम्बर में कुछ और सामान आप रख सकते हैं, और सिंगल टाइम में आप इसको कुक कर सकते हैं। या एक ही टाइप की डिश जो कि एक ग्रिल प्लेट के ऊपर नहीं आ सकती है तो हम उसको नीचे और एक ऊपर रख सकते हैं। बट दोस्तों, याद रहे कि ये जो ट्रेस हैं उसे हम माइक्रोवेव मोड में यूज नहीं कर सकते हैं। इन ट्रेस को केवल आपको ग्रिल मोड या ग्रिल प्लस कन्वेक्शन मोड में ही यूज करना चाहिए। ग्रिल और कन्वेक्शन प्लस ग्रिल मोड में हम कोई भी प्लास्टिक मटेरियल नहीं यूज करते हैं, सिर्फ कांच मटेरियल या स्टेनलेस स्टील मटेरियल ही सजेस्टेड है। तो इसके अलावा दोस्तों, इसके साथ मुझे मिला था ये एक पिज्जा ट्रे है, काफी बड़ी पिज्जा है, इसमें आप एक अच्छा सा पिज्जा बना सकते हैं, और ये काफी क्वालिटी भी है इसकी अच्छी है। तो इसको हम ये देखिए। इसके अलावा जब आप परचेस करेंगे तो हो सकता है आपको कुछ फ्री बीज भी मिले, जिसमें आपको जस्ट सपोज एक ग्लास
और एक राइस मेकिंग बाउल, एक इडली मेकिंग पॉट, ये आपको मिलेगा। तो वो मैं अभी आपको शो नहीं कर रहा हूं क्योंकि मोस्टली कटिंग एज प्रोडक्ट कंपनी है जो सभी माइक्रोवेव कंपनीज को सप्लाई करती हैं। बट ये डिपेंड करता है कि आपको आपने जब परचेस किया है तो वो ऑफर है या नहीं है। इसके अलावा जब आप परचेस करेंगे तो आपको इसमें एक मैनुअल मिलेगा। ये मैनुअल आपको दिख रहा है। तो इसमें कुछ प्रिकॉशनरी स्टेप्स हैं कि लेफ्ट से राइट से कितना डिस्टेंस होना चाहिए माइक्रोवेव का जब आप यूज कर रहे हैं। कम से कम 8 सेंटीमीटर बैक से और 8 सेंटीमीटर लेफ्ट और राइट में अगर वॉल है तो वहां से हमें इसको माइक्रोवेव जब हम ऑपरेट कर रहे हैं तो दूर रखना चाहिए। उसका रीजन ये है कि इसमें से जो हीट जनरेट होती है उस हीट को बाहर उसका फ्लो आराम से हो। दोस्तों इसके अलावा इसमें एक अच्छा फीचर ये भी है कि अगर ये माइक्रोवेव अपने इसमें बहुत ज्यादा हीट जनरेट हो गई है तो उस कंडीशन में क्या होगा, ये ऑटोमेटिकली यहां पर आपको एरर कोड भी दिखाएगा। तो एरर कोड के साथ आपको बीप देगा, आप स्टॉप बटन से उसको स्टॉप कर दें, थोड़ी देर में आपका माइक्रोवेव नॉर्मल मोड में आ जाएगा। तो एक बहुत अच्छा फीचर है कि कभी भी अगर माइक्रोवेव ओवरहीट हो गया है तो वो ऑटोमेटिकली आपको बीप देकर आपको ये वार्न करेगा कि नाउ यू नीड टू क्लोज द माइक्रोवेव। तो दोस्तों ये जो माइक्रोवेव है ये आपको अगर आप ऑनलाइन परचेस करेंगे तो 8,300 से लेकर 9,500 की रेंज में आपको मिलेगा डिफरेंट वेबसाइट्स पे। मैं वेबसाइट का आपको नाम नहीं बताऊंगा यहाँ पे, लेकिन अगर आप मार्केट में परचेस करेंगे तो डिपेंड करता है सेलर पे। 9,500 से 13,500 के बीच में ये मार्केट में आपको मिलेगा। तो दोस्तों चलिए मैं आपको इसका दिखाता हूं क्योंकि ये इसका डिजिटल डिस्प्ले है। तो यहां पर मैं आपको दिखाता हूं। जैसे मैं बात कर रहा था कि अगर आपको कोई डिश है, मान लीजिए आपको 1.5 मिनट सेट करना है तो 1 मिनट आप यहां से ले सकते हैं और 30 सेकेंड अगर आपको सेट करना है तो ये ले सकते हैं। जस्ट सपोज आपको 32 सेकेंड 1 मिनट 32 सेकेंड किसी डिश को बनने में टाइम लगता है और वो टाइम आपको सेट करना है तो आपने 3 बार प्रेस किया 10-10-10 और उसके बाद ये हम प्रेस करेंगे तो 1 मिनट 32 सेकेंड ये इसका टाइमर हो गया पर्टिकुलर डिश के लिए। उसके बाद आप स्टार्ट करेंगे तो ये आपका चालू हो जाएगा, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूं। और अभी हमारा ये इसमें मोड भी दिख रहा है। ये देखिए अगर आप देखेंगे तो इसमें नीचे जो दिख रहा है मोड दैट इज माइक्रो मोड, मीन्स अभी हमारा माइक्रोवेव ओवन है वो माइक्रोवेव मोड में काम करेगा। ओके तो मैंने स्टार्ट किया। सॉरी मैंने स्टॉप कर दिया, मुझे स्टार्ट करना था, कोई बात नहीं, मैं एक बार रीसेट कर देता हूं। ये रीसेट बटन भी है। मैं वापस 1 मिनट 32 सेकंड का टाइम सेट करूंगा। तो मैंने 1 मिनट इधर से लिया और 3 बार प्रेस करेंगे 30 सेकंड, 2 बार प्रेस करेंगे तो 2 सेकंड इसमें और हो जाएंगे 32 के। नाउ इसमें मोड हम आपको दिखा रहे हैं कि ये माइक्रो मोड में है। ये देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा माइक्रो मोड। ओके अगर ग्रिल मोड होगा तो यहाँ पे ग्रिल मोड लिख के आएगा, कन्वेक्शन होगा तो यहाँ पे कन्वेक्शन भी लिख के आएगा। इसके बाद ये नीचे जो स्टार्ट बटन है इससे हम स्टार्ट करेंगे। ये देखिए स्टार्ट हो गया। चलते चलते अगर बीच में आपको लगता है कि आपकी डिश हो चुकी है तो आप ये अपने टाइम पूरा होने से पहले भी स्टॉप कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें एक बहुत अच्छा फीचर है, ये देखिए क्लीन बाय स्टीमिंग। क्लीन बाय स्टीमिंग से क्या होगा कि आप एक बाउल में पानी लें और पानी को उसको पूरा फिल नहीं करना है, बट वो बाउल आपका हीट रेजिस्टेंस होना चाहिए। हम कांच की बाउल जो माइक्रोवेव सेफ आती है वो यूज कर सकते हैं। 50-60 ml आप बाउल में वाटर लें और उसको रख दें और ये क्लीन बाय स्टीम ये बटन आप प्रेस करेंगे तो होगा क्या कि उस बाउल में जो वाटर है वो वेपर में कन्वर्ट होगा और इसके अंदर वो वेपर्स आपकी जो ओवन है उसको साफ कर देंगे। करने के बाद जब ऑटोमेटिकली बीप आने के बाद वो प्रोसेस बंद हो जाएगा। क्लीन बाय स्टीम ये ऑटोमेटिक प्रोसेस है, एक बार बटन प्रेस करेंगे तो चालू होकर उसके बाद वो फिनिश हो जाएगा। फिनिश होने के बाद आपको 5 मिनट वेट करना है जब तक कि आपका माइक्रोवेव ठंडा ना हो जाए और उसके बाद एक कॉटन क्लॉथ से आपको पूरा इसको क्लीन कर देना है पावर बटन निकालकर। ध्यान है पावर बटन आप निकाल देंगे, पावर प्लग आपको पावर से ऑफ कर देना है। ओके
तो कुछ फीचर्स इसमें बहुत अच्छे हैं, जैसे कि मैंने बताया कि अगर ओवर हीट होता है तो ये ऑटोमेटिकली अलार्म देगा। क्लीन बाय स्टीम एक गुड फीचर है। डिओड्राइज है आपका, इसमें कन्वेक्शन है, कन्वेक्शन प्लस ग्रिल है, माइक्रोवेव प्लस ग्रिल है। और ये हमारे पावर लेवल, जो मैंने आपको बताया था ना कि हम इससे पावर लेवल सेट कर सकते हैं। क्या पावर लेवल आपको सेट करना है, ये देखिए। केबल ग्रिल चलाना है तो केबल ग्रिलिंग के लिए हमारे पास ये ऑप्शन है। सबसे पहले स्टॉप करेंगे हम, ये ग्रिलिंग के लिए है। तो ग्रिलिंग के लिए आपको बताना है कितना टाइम सेट करना है और उसके बाद हमें स्टार्ट करना है। तो दोस्तों धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो उसको शेयर करें, लाइक करें और मेरे चैनल को पंकज कुमार, जिसका मेरा नाम है, आप सब्सक्राइब करें। भविष्य में मैं और नए नए रिव्यूज आपको दिखाऊंगा। धन्यवाद।